मेरे चले जाने के बाद ऑफिस के टाइम से जाना और अपनी नौकरानी से बोलता है, सबको किसी भी चीज का जरूरी हो टाइम पर दे देना। नौकरानी बोलती है, ठीक है मेम साहब, मैं साहब का अच्छे से ख्याल रखूंगा। मालकिन बोलती है, ठीक है, और घर का ध्यान रखना। उसकी बीवी चल जाती है और इधर अपने नौकरानी के साथ भेंट करने लगती है। नौकरानी बोलती है, आपकी बीवी एक सप्ताह के लिए मायके चली गई है, क्यों ना हम लोग रोज मजे करें। मालिक बोला, मैं तो इसी मौके का तलाश में था और आज दिन मिल ही गया। रूम में ले जाकर वेट करने लगती है। हमारी माँ पापा की कसम है, इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके देखो। मैं ऐसा आशीर्वाद दूंगा, जिंदगी भर धन की कमी नहीं होगी। और उसकी बीवी देख लेती है, बहुत सारा भला बुरा बोलता है और घर छोड़कर चल जाती है।